इस तरह की जगहों से नीचे उतरना बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि हमें नीचे झुककर ये देखना पड़ता है कि रास्ता कहाँ है और पैर कहाँ जमाने हैं। सूरज की रोशनी का मतलब है कि वहां से बाहर जाने का रास्ता है। अब मुझे वहां तक पहुंचना होगा। बहुत खूब, हम गुफा से बाहर आ गए। मुझे हवा महसूस हो रही है।